बड़ी सोच से आज कहावत है। अरे यार मूली का पराठा खिला दिए बड़ी परेशान हो गए हैं। गैस निकलते निकलते परेशान हो गए। जाने नहीं बनेगा। वेरी डेंजरस। अरे यार तो तुम्हारा ही देन है ना, खिला देती हो हैं? जाइएगा। ले जा रहे उधर यार, तो परेशान कर दिए एकदम। आए नहीं उधर जाइए।